अस्सलाम व्यूअर्स व्यूअर्स आज जो वीडियो बन रही है ये उन दोस्तों के लिए है जो ना इस टाइम में यानी कि सर्दी के शुरुआत में ना जो भाई कोई जानवर ख़रीदना चाहते हैं, जो जानवरों का शौक़ रखते हैं, वो कहते हैं कि हम यानी कि मंडी में जाएं और वहाँ से ना कोई जानवर ख़रीदते हैं। यानी कि जो दोस्त इस मौसम में, लिहाजा जिस सर्दी के शुरुआत में, हम बड़े जानवरों की बात नहीं कर रहे, हम छोटे जानवर की बात कर रहे हैं, मसलन यानी कि बकरी या भेड़। तो जो भाई इस मौसम में जाके कोई छोटा बच्चा ख़रीदते हैं, यानी कि कोई बकरी का बच्चा ख़रीदता है या कोई भेड़ का बच्चा ख़रीदता है, तो उस भाई के लिए ना जो मैं बेस्ट चॉइस बताने जा रहा हूँ, इसको गौर से सुनें, मेरी वीडियो को मुकम्मल देखें और इसमें आप खुद ही समझ जाएंगे, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हम कौन सी चीज़ की चॉइस कर सकते हैं और किस चीज़ का बच्चा ख़रीद सकते हैं। यानी कि हमने ख़रीदना तो बच्चा है, जो भाई कारोबार करना चाहता है, छोटे लेवल से करना चाहता है, जिसके पास इतने पैसे नहीं है कि वो हाई लेवल पे कारोबार करे, ऐसे भाई हैं जो एक दो ख़रीद के ना अपना गुजारा करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत बेहतरीन होने वाली है दोस्तों। तो अगर हम बात करते हैं बकरी के बच्चे की, तो बकरी का बच्चा हम एक ख़रीदेंगे, कम से कम मिनिमम प्राइस में मिलेगा हमें 13, 14, 15 हज़ार रुपये में। तो हम भेड़ के बच्चे की बात करेंगे, वो भी तकरीबन इसके लगभग मिल जाएगा, इसी बराबर रेट में मिलते हैं। तो हम जो बकरी का बच्चा पालते हैं तो तकरीबन 1 साल हमें पालना पड़ेगा और उसके बाद साल के बाद वो तकरीबन बिक जाएगा। अगर कोई अच्छी नस्ल का है तो अच्छी नस्ल का पहले तो इतने प्राइस में मिलेगा ही नहीं, तो मिल भी जाएगा तो बिल्कुल छोटा सा मिलेगा, उसको पालना बहुत मुश्किल है, वो बड़ी मुश्किल से पलेगा। तो मिलेगा छोटी नस्ल का, तो वो बिकेगा आगे तकरीबन कोई 25-30 हज़ार का या 35 हज़ार का, आपने अगर अच्छा पाल लिया तो 1 साल बाद। और अगर हम लेते हैं भेड़ का बच्चा, तो भेड़ के बच्चे का ये है कि हमें अगर ये देखें, ये भेड़ का बच्चा हमें मिल जाता है तकरीबन, फ़र्ज़ कर लें कि हमें 15 हज़ार का मिल गया है, तो वो ना उसका जवान होने का जो यानी कि होता है टारगेट मुकम्मल उस तैयार होता है तकरीबन, वैसे साल बाद होता है, लेकिन अगर उसको हम 6 मंथ बाद भी सेल करते हैं ना, तो अच्छी खासी बचत दे के जाता है। तो हमने अपनी देखना है मुनाफे को, हमें मुनाफा कौन सी चीज़ दे रही है। तो दोस्तों मेरी तो ये आपसे राय है कि ना, यानी कि मेरा मशवरा ये है आपसे कि आप अगर इस मौसम में ख़रीदना चाहते हैं, तो ये सर्दी का मौसम स्टार्ट हो रहा है, तो इस मौसम में जो सबसे बेहतर रहता है वो भेड़ का बच्चा रहता है। वैसे भेड़ के बच्चे ना सर्दी में पलते भी जाते हैं, मोटे होते हैं, अच्छे खासे जवान हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं। और अगर आपने भेड़ के बच्चे के साथ मेहनत कर ली है ना, तो वो तकरीबन 1 साल में तो आपका तकरीबन 50 हज़ार रुपये का है। अगर आप 6 महीने उसको पालते हैं ना, 6 मंथ का जो बच्चा होता है, वो भी तकरीबन आपको 30 हज़ार, 32 हज़ार, 35 हज़ार का आपको आराम से बिक जाएगा। तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि बकरी का बच्चा 6 मंथ में कितना ऊपर आता है, कितना बड़ा होता है, कुछ भी नहीं होता। मैंने खुद दोस्तों मैंने खुद लिए हैं, उनको मुकम्मल तौर पर बड़ा किया है, बेचा है, उनका टोटली अंदाज़ा लगा के मैं बाद में वीडियो बना रहा हूँ ये। लिहाजा इस वीडियो में ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि सबसे बेहतरीन जो है ना, वो चॉइस है भेड़ के बच्चे की। अगर आपको किसी दोस्त को कोई शौक़ लगा हुआ है इन जानवरों को पालने का, तो मेरा मशवरा है कि आप भेड़ के बच्चे पालें, उससे अपना कारोबार स्टार्ट करें। इंशाल्लाह आप खुद अंदाज़ा लगा लेंगे हम किस लेवल पर पहुँच जाते हैं। आप किसी से ख़रीद सकते हैं, आप मंडी पे जाएं, वहाँ से 2 बच्चे सिर्फ ख़रीद लें। 2 बच्चों का आप 6 मंथ में अंदाज़ा खुद ही लगा लें कि उसमें से क्या हासिल होता है आपको। आप यकीन माने बड़ा मज़ा आ जाएगा यार आपको ये कारोबार करते हुए ना। अब करके देखें एक दफ़ा और करें। मेरा मशवरा ये है कि भेड़ के बच्चे से स्टार्ट करें और आप फिर देखते जाएँ क्या होता है। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। आप देख लें, कर लें अपना कारोबार खुद, ऐसे स्टार्ट करके मेरे मशवरे के मुताबिक।